तो आ गए फिर से। ओ अंकल, अरे ये अंकल तो कुछ बोल ही नहीं रहे हैं। मतलब ये अंकल मर गए, ये अंकल मर गए, ओ ये अंकल मर गए। याद तेरी आएगी, मुझको बड़ा सताएगी। अरे मैं जिंदा हूँ, मैं जिंदा हूँ, ये देखो। ठक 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 ठक। बेटा मुझे माफ कर दो, मैं बेवकूफ हूँ जो यहाँ आया। बेटा मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ कि अगली बार से कभी मत आना ट्रेन में। बाय बाय बेटा, बाय बाय।